एक समय की बात है जब एक गांव में भगवंत नाम का एक मुखिया रहता था। भगवंत के गांव में हमेशा लोग आपस में लड़ाई झगड़ा करते रहते थे, जिसकी वजह से वो हमेशा परेशान रहता था। आए दिन वो गांव के झगड़ों को निपटाने में लगा रहता था। एक दिन मुखिया आंगन में चारपाई पर बैठा हुआ था कि तभी उसके पास जगिया और भोला अपनी शिकायत लेकर आए और उसके सामने ही लड़ने लगे। गलती तेरी है भोला, नाम भोला और काम ऐसे घटिया। घटिया काम मेरा नहीं, बल्कि तेरी सोच घटिया है। तुझे जलन होती है मेरी फसल देखकर। मैं जलूंगा तेरी फसल से? अरे किस भूल में है तू? चुप करो तुम दोनों, मेरे सामने ही लड़ रहे हैं। हद हो गई है। चलो बताओ, क्या समस्या है? ये मेरे खेतों का पानी इस्तेमाल कर रहा है। इसके खेत में जो फसल है वो मेरे पानी की वजह से है। क्या ये सच है भोला? नहीं मुखिया जी, ये झूठ बोल रहा है। इसका खेत मेरे खेत के बगल में ही है और दोनों खेत के बीच कोई दीवार भी नहीं है। अब जब ये अपने खेतों में पानी देता है तो कुछ पानी मेरे खेत में बहकर आ जाता है। अरे मैं तो अपने खेतों को रोज पानी देता हूँ। मुझे क्या जरूरत इसके पानी की? अगर इसे दिक्कत है तो ये लगा लेना दीवार बीच में। मैं क्यों दीवार लगाऊं? दीवार में लगवाऊंगा तो वो दीवार एक तरफ से तेरी भी तो हो जाएगी ना। मुखिया दोनों की बेतुकी बातें सुनकर अपना सिर पकड़ लेता है। बस करो तुम दोनों। अरे ये भी कोई शिकायत है? अरे जगिया, जब वो अपने खेतों में पानी दे रहा है तो वो क्यों तुम्हारा पानी लेगा? हाँ, अगर तुमको परेशानी है तो इंतजाम तुम करो। मुखिया दोनों को बहुत समझाता है, पर जगिया सुनने को राजी नहीं होता और दोनों बिना फैसले के ही वहां से झगड़ते हुए चले जाते हैं। मुखिया होना कितना मुश्किल है। आए दिन इन गांव वालों के झगड़े से मैं परेशान हो गया हूँ। मुखिया की बीवी होना भी कोई आसान काम नहीं है। आप परेशान होते हैं तो परेशान मैं भी होती हूँ और गांव की औरतें तो मेरे पास ही आती हैं अपनी परेशानियां लेकर। अरे उनकी परेशानियां भी कोई परेशानियां हैं? हाँ, इसका बच्चा मेरे घर में घुसकर रोटी खा गया, उसके बच्चे ने मेरे बच्चे को धक्का मार दिया, उसने मेरे घर आके कूड़ा फैला दिया और जाने क्या क्या। पता नहीं जी, हमारे गांव में इतने लड़ाई झगड़े क्यों हैं? क्या आप कुछ ऐसी तरकीब नहीं सोच सकते जिससे गांव के झगड़े खत्म हो जाएं और सब मिलजुल कर एक साथ रहने लगे? इस गांव में मिलजुल कर रहना ये तो सपने में भी मुमकिन नहीं है।